हमारे पास वुड पैकर है और सामने की येलो येलो क्रिमिनल ब्लैक ब्लैक एनिमी को रेड रेड हेडशॉट मार रहा है, तो क्यों ना हम भी उसको थोड़े से व्हाइट व्हाइट बॉडी शॉट मार ही देते हैं। ओहो, आपसे तो ग्लू वॉल लगाते भी आती है यार। आप इतने प्रो कैसे हो भाई, हमें भी बताइए ना। अरे अरे कहाँ जा रहे हो भाई, हम नूब है यार, हमसे मत डरो। पता नहीं भाई ये बंदा करना क्या चाहता है, कभी सामने आता है तो कभी गायब हो जाता है। अरे अरे लॉन्च पैड का यूज करके भाग गया। तो चलो हम भी सेम जगह पर जाते हैं, बस उसने वहाँ पर जाके लैंड माइन ना लगाया हो तभी अच्छा रहेगा। क्या बात है, आधे रास्ते से रात हो गई। और भाई असली मजा तो नीचे साइड कमला पर क्लिक करके न्यू फुल वीडियो देखने में है। हमारे पास